दादी आज कौन सी कहानी सुनाओगी? लो आज फिर आ गए सब बच्चे कोई नए आयुर्वेद की पौराणिक कहानी सुनने। डॉक्टर साहिबा बताओ आज कौन सी कहानी सुनाओगी? बच्चों आज मैं तुम्हें लक्ष्मी विलास रस की कहानी सुनाऊंगी। वैसे तो हमारे शास्त्रों में कई सारी कहानियां हैं, पर लक्ष्मी विलास रस की कहानी बहुत अनोखी है। हुआ यूं था कि एक दिन वृंदावन में भगवान श्री कृष्ण उदास बैठे थे। तभी वहाँ से नारद मुनि गुजर रहे थे। भगवान श्री कृष्ण जिसका मुख सदैव विलास मुखी रहता है, वो उदास बैठे देख उनसे रहा नहीं गया। श्री कृष्ण के पास जाकर उनसे पूछने लगे, हे नंदलाल आपको क्या हुआ? आपके विलास मुखी चेहरे पर ये उदासीनता क्यों? क्या कोई परेशानी है? जी हाँ मुनिवर, प्रातः काल से स्वास्थ्य कुछ अनुचित लग रहा है। दादी भगवान श्री कृष्ण को क्या हुआ था? भगवान श्री कृष्ण बड़े ही अस्वस्थ थे। सर्दी, जुकाम और बंधना की वजह से काफी परेशान थे। फिर क्या हुआ दादी? क्या भगवान श्री कृष्ण डॉक्टर के पास गए? आगे तो सुनो। नारद मुनि जैसे विद्वान के होते हुए किसी और की क्या आवश्यकता? श्री कृष्ण की अस्वस्थता देख नारद मुनि कहने लगे, प्रभु आपकी इस दशा के ऊपर मेरे पास एक दवाई है, ये लीजिए, इसका तुरंत ही सेवन कर लीजिए। दवाई खाकर भगवान श्री कृष्ण को अच्छा प्रतीत होने लगा। हे मुनिवर, ये तो बहुत अलौकिक दवाई दी आपने। जी प्रभु, इस दवाई का उल्लेख आयुर्वेद के ग्रंथों में आया है और अब जो आपको इसे देने का सौभाग्य मुझे मिला है, इसलिए भविष्य में इसे नारदीय लक्ष्मी विलास रस के नाम से जाना जाएगा। अब ये नारदीय लक्ष्मी विलास रस क्या है? नारदीय लक्ष्मी विलास रस हमारे जैसे डॉक्टर्स की पसंदीदा दवाई है। इसका सेवन सर्दी, जुकाम, बंधनाक और अन्य लक्षणों पर असर दिखाकर वही चुस्ती, फुर्ती और ताकत लौटाता है। फिर हमें कौन से नारद मुनि से देंगे? अरे विमला जी, इसके लिए आपको नारद मुनि की आवश्यकता नहीं। संपूर्ण विश्व में नंबर 1 आयुर्वेद कंपनी डाबर इसका निर्माण करता है। डाबर कंपनी द्वारा निर्मित रस रसायन औषधियों की श्रृंखला में नारदीय लक्ष्मी विलास रस सम्मिलित है। तो ये थी डाबर लक्ष्मी विलास रस की कहानी।